आप सभी को ग्राइंडर मिक्सर ग्राइंडर के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसे हम बहुत ही आसानी तरीके से जो है इसको रिपेयर कर पाएंगे। तो इसको रिपेयर करने में जो हमारे घर में जो घरेलू टूल्स होते हैं, उसी से ये मिक्सर को जो है बनाया जा सकता है। तो हमारे पास जो है हमारे घरों में कम्बिनेशन प्लेयर हमारे घर में होते ही होते हैं। दूसरा हमारे पास जो है एक नियॉन टेस्टर होना चाहिए, ताकि हम जो है फेज वायर की पहचान कर पाएँ। हमारे पास स्टार टाइप का स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए, ताकि जो है ये जो हमारा फ्लैट टाइप का जो स्क्रू माइनस स्क्रू है उसे हम आसानी से खोल सकते हैं। और जिसे हम देख पा रहे हैं ये स्टार स्क्रू ड्राइवर है, जिससे हम आसानी तरीके से जो है स्टार टाइप के स्क्रू को हम लोग लूज या टाइट कर पाएंगे। हमारे पास एक वायर स्टीपर है, जिसे हम तारों को बहुत ही आसानी तरीके से इसे छील भी सकते हैं, इसे इंसुलेशन हटा भी सकते हैं, और इससे जो है हम वायर को कट भी कर सकते हैं। एक हमारे पास मल्टीपर्पस कनेक्टर स्क्रू ड्राइवर सेट है, जिससे हम अनेकों प्रकार का काम कर सकते हैं उस मिक्सर ग्राइंडर में। और हमारे पास जो है पीवीसी इंसुलेशन टेप है। अगर हमारा केबल में अगर करंट लीकेज हो, किसी कारणवश कट पिट गया हुआ, तो हम लोग उसको इंसुलेट कर पाएंगे। ये टूल्स ये हमारे टूल्स हैं, ये सारे हमारे टूल्स हैं।